8 kg की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन। इसमें क्या प्रॉब्लम है, इसका वाटर पंप साउंड कर रहा है, तो इसके वाटर पंप में कुछ ना कुछ फंसा हुआ है, जो कि स्पिन तो आप देख रहे हैं इसका चल रहा है। और अब अभी हम इसका वाटर पंप आपको खोल करके चेक कराते हैं। तो ये देखिए इसके अंदर क्या क्या फंसा हुआ है, ये अभी हम आपको निकाल करके दिखाएंगे। निकल भी नहीं रहा है, हाथ से प्लास से खींचना पड़ेगा इसको। ये देखिए ये निकला है इसके अंदर, इस वजह से ये हमारी मशीन जो है इसके वाटर पंप नहीं चल पा रहा था, पानी भी नहीं निकाल रही थी और स्पिन भी नहीं चेक कर रही थी। तो अभी हमने इसको निकाल दिया है और अभी हमारा वाटर पंप क्लियर है, चलेगा भी और प्रॉब्लम भी नहीं होगी, ना ही कोई साउंड आएगा। तो ये निकला है हमारे इसके अंदर से। अभी हम इसको निकाल करके क्लियर कर देंगे और प्रॉब्लम सॉल्व।